तो यार हेलो गाइस, कैसे हो आप। आई होप कि आप लोग ठीक होंगे। आज के इस वीडियो में आपका भाई आपके फ़ोन की साउंड प्रॉब्लम को ठीक करने वाला है। ध्यान से वीडियो को देखना, स्टेप बाय स्टेप ट्रिक को फॉलो करना, तभी आपके फ़ोन की साउंड प्रॉब्लम ठीक हो पाएगी। गाइस अभी कुछ दिन पहले यूट्यूब में एक अपडेट आया था, जिस अपडेट के आने के कारण जब भी आप यूट्यूब में किसी वीडियो को देखते हो उस वीडियो में आवाज़ आना बंद हो जाती है, या तो फिर कभी कभी होता क्या है कि आवाज़ आती है फिर चली जाती है। बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। ये प्रॉब्लम मेरे साथ भी हुई, लेकिन मैंने इसका सॉल्यूशन ढूंढ निकाला है। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊँगा कि आखिर उस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करना है। आपको करना क्या है, अपने भाई की वीडियो को पूरी देखना है, एंड तक देखना है और वीडियो को कर देना है लाइक। गाइस मैं आपको बता दूं, वीडियो को लाइक करोगे तो मुझे मोटिवेशन मिलेगा, बहुत ही अच्छा लगेगा। ठीक है, तो वीडियो को लाइक करना मत भूलना। वैसे भी लाइक सब्सक्राइब करने का कोई पैसा नहीं लगता है। और गाइस आप याद से चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि सब्सक्राइब करोगे तो आपको हर वीडियो की नोटिफिकेशन मिल पाएगी और मैसेज के रूप में आपको पता चल जाएगा कि आपके भाई ने एक वीडियो यूट्यूब में अपलोड किया। आप सिंपली वीडियो को देख पाओगे। सब्सक्राइब करना ईजी है। नीचे आपको रेड कलर का सब्सक्राइब बटन दिख रहा है, सिंपली आपको सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करना है। बाजू में एक घंटी आ जाती है, उस घंटी को ऑल पे सिलेक्ट कर देना है। इससे हमारा चैनल सब्सक्राइब हो जाएगा और आप हमारे फैमिली से जुड़ जाओगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और हम करते हैं अपने फ़ोन की साउंड प्रॉब्लम को सॉल्व। तो गाइस इस साउंड प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए मैं आपको दो ट्रिक बताने वाला हूँ। उन दोनों ट्रिक को फॉलो करने के बाद आपके फ़ोन की साउंड प्रॉब्लम डेफिनेटली सॉल्व हो जाएगी। आप बस ध्यान से वीडियो देखते रहिए, मेरी ट्रिक को फॉलो करते रहिए। गाइस पहली जो सेटिंग होने वाली है वो ऐप्स के लिए होने वाली है। मान लीजिए अगर आप इंस्टाग्राम चला रहे हो और इंस्टाग्राम में रील्स वीडियो देख रहे हो और उस रील्स वीडियो में आवाज़ नहीं आ रही है, तो आप सिंपली इस सेटिंग की मदद से इंस्टाग्राम की साउंड प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हो। मान लो अगर आप व्हाट्सअप में स्टेटस देख रहे हो या फिर व्हाट्सअप में किसी से कॉल पे बात कर रहे हो और उसमें आवाज़ नहीं आ रही, तो आप सिंपली व्हाट्सअप की साउंड प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो। मान लीजिए अगर आप यूट्यूब में वीडियो देख रहे हो और उस यूट्यूब वीडियो में कोई भी आवाज़ नहीं आ रही है, तो सिंपली गाइस उस यूट्यूब वीडियो की साउंड प्रॉब्लम आप सॉल्व कर सकते हो। उसके लिए करना क्या है गाइस, सबसे पहले आपको ये देखना है कि आपकी साउंड प्रॉब्लम किस एप्लीकेशन में आ रही है। मान लीजिए मेरी साउंड प्रॉब्लम आ रही है यूट्यूब में, तो सिंपली गाइस यहाँ से मैं यूट्यूब को होम पेज में ले आता हूँ। तो गाइस आपको करना क्या है, जिस भी ऐप में साउंड प्रॉब्लम आ रही है उस एप्लीकेशन में होल्ड टैप करना है। होल्ड टैप करने के बाद आपके सामने काफ़ी सारे ऑप्शंस आ जाएंगे। आपको जाना है ऐप इन्फॉर्मेशन ऑप्शन में। आप चाहो तो सिंपली सेटिंग में जाके एप्लीकेशन मैनेजर में जा सकते हो, वहाँ से भी ये ऑप्शन आपको सिंपली मिल जाएगा। तो गाइस यूट्यूब के ऐप इन्फॉर्मेशन में जाने के बाद हमारे सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आ चुका है। आपको यहाँ पे नीचे दिख रहा होगा क्लियर डेटा का ऑप्शन, तो आपको कर देना है क्लियर डेटा। यहाँ से करना है क्लियर चेस और गाइस ओके करना है। उसके बाद दोबारा करना है आपको क्लियर डेटा। पहले हमें करना है क्लियर चेस, उसके बाद करना है क्लियर डेटा। ठीक है, इतना करने के बाद गाइस आपको करना क्या है, आपको दोबारा से उस एप्लीकेशन को ओपन करना है। उसके बाद आपकी प्रॉब्लम डेफिनेटली सॉल्व हो जाएगी। ठीक है, तो गाइस यहाँ से मेरा यार नेटवर्क प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा है और मेरे पास नेट भी ख़त्म हो चुका है, इसलिए यार मैं दिखा नहीं सकता। और वैसे भी यूट्यूब वीडियो को अगर मैं आपको दिखाऊंगा तो गाइस उसमें कॉपीराइट आ जाएगी। ठीक है, आप ट्राई करना, ये डेफिनेटली प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी आपकी। और गाइस हमारी दूसरी सेटिंग होने वाली है पूरे फ़ोन की साउंड प्रॉब्लम ठीक करने के लिए। अगर आपके पूरे फ़ोन का साउंड गायब हो चुका है या तो फिर चला गया है, तो उसे आप इस सेटिंग की मदद से ठीक कर सकते हो। उसके लिए आपको करना क्या है, आपको जाना है अपने फ़ोन की सिंपली सेटिंग के अंदर। सेटिंग के अंदर जाने के बाद आपको सर्च करना है रीसेट। गाइस आपको सर्च करना है रीसेट सिस्टम सेटिंग ओनली। ठीक है, ये आपको सर्च करना है रीसेट सिस्टम सेटिंग ओनली। अगर ये ऑप्शन आपके फ़ोन में है तो अच्छी बात है, क्योंकि गाइस अभी नए नए ब्रांड के फ़ोन आ गए हैं, तो गाइस उसमें ये ऑप्शन नहीं मिलता है, कुछ और नाम से ये ऑप्शन आता है। अगर ये ऑप्शन आपके फ़ोन में नहीं है तो आपको सिंपली सर्च करना है रीसेट। तो गाइस रीसेट सर्च करोगे, यहाँ पे देख सकते हो मेरा विंडो 11 है, यहाँ पे ऑप्शन आया है रीसेट वाईफाई मोबाइल नेटवर्क एंड ब्लूटूथ। आपको इसमें जाना है। और गाइस अगर ये ऑप्शन आपके फ़ोन में नहीं मिलता है तो आपको सर्च करना है रीसेट सिस्टम सेटिंग ओनली। ध्यान दीजिए आप इस बात में, या तो आप रिकॉर्ड कर लो मेरी बात को। ठीक है, रीसेट सिस्टम सेटिंग ओनली के नाम से अगर कोई ऑप्शन नहीं है तो आपको सिंपली जाना है रीसेट वाईफाई मोबाइल नेटवर्क एंड ब्लूटूथ वाले ऑप्शन में। ठीक है, इसमें जाने के बाद यहाँ पे एक रीसेट का ऑप्शन आएगा, इसको रीसेट कर देना। इससे क्या होगा, आपके फ़ोन की जितनी भी सेटिंग है, जो भी सेटिंग गड़बड़ हो गई है, यहाँ वहाँ ऑप्शन इनेबल हो गए हैं, तो वो सभी ठीक हो जाएगा और आपका फ़ोन पहले की तरह चलने लगेगा। ठीक है, तो आपको करना है रीसेट सेटिंग के ऑप्शन में। यहाँ पे आपको अपना होम स्क्रीन का लॉक पासवर्ड डालना है। अगर आपने फिंगर लॉक डाला तो सिंपली फिंगर लॉक यहाँ पे डाल देना। यहाँ से मैंने पिन लॉक डाला तो यहाँ से मैं पिन लॉक डाल देता हूँ। उसके बाद हम जैसे ही नेक्स्ट में क्लिक करेंगे, यहाँ पे ओके का ऑप्शन आएगा, आपको कर देना ओके। इतना करने के बाद गाइस आपके फ़ोन की नेटवर्क सेटिंग है, जो नेटवर्क काफ़ी ज़्यादा स्पीड में चलने लगेगा, आपका इंटरनेट तेज़ चलेगा। ठीक है, और गाइस सभी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी आपके फ़ोन की। और गाइस मैं आपको सजेशन दूंगा, अगर आपके फ़ोन में कोई भी प्रॉब्लम है, सबसे पहले आप इस सेटिंग को करके देखना, क्योंकि इस सेटिंग से 70% प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है। उम्मीद करता हूँ इस वीडियो को देखने के बाद आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो गई होगी। तो गाइस आपने देखा है भाई कि ने इस वीडियो में मेहनत की है, इस मेहनत के लिए एक लाइक तो बनता है, और हो सके तो सब्सक्राइब भी करना भाई, क्योंकि सब्सक्राइब से आपका बहुत ज़्यादा सपोर्ट मिलता है। सब्सक्राइब करने के बाद बाजू वाली घंटी को दबाइए,
मौज कीजिए, मस्ती कीजिए, वीडियो देखिएगा। इस वीडियो में आवाज़ तो आने लगी है, मेरे को पता है भाई। तो गाइस बाय बाय, और कमेंट में ज़रूर बताना आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हुई है या नहीं। तो ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, वंदे मातरम। हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और देखते रहिए अपने भाई का यूट्यूब चैनल जिसका नाम है ट्यूटोरियल स्वामी। तो गाइस टेक केयर, बाय बाय।